हेलो एवरीवन, वेलकम टू डिनर एट लाहौर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चने की दाल का हलवा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लेंगे हम आधा किलो दाल। इसको मैंने 4 घंटे पहले भिगो लिया था और 1 गिलास दूध लेंगे। दाल को हम अच्छी तरह से दूध में गाल लेंगे। दाल को हमने 25 मिनट तक दूध में पका लेना है मीडियम फ्लेम पे। तो 25 मिनट के बाद दाल जो है वो गल गई है। अब हम इसको ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। दाल में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसको ग्राइंड कर लेंगे ताकि अच्छे से इसका पेस्ट बन जाए। ये देखिए दाल का पेस्ट बन गया है। इसी तरह से आपने सारी दाल का पेस्ट बना लेना है। जग में हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से साफ कर लेंगे। दस से 11 हम इलायची ले लेंगे और उसको अच्छे से पीस लेंगे। तो इलायची पाउडर हमारा रेडी है। तो अब हम ले लेंगे 1 प्याली चीनी, 1 प्याली घी और इलायची पाउडर और 3 अदद इलायचियाँ। तो सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे और उसमें घी शामिल करेंगे। घी जब गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर इलायची डालेंगे। अब हम इसमें दाल का पेस्ट शामिल कर लेंगे और 15 मिनट तक इसको मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। साथ साथ हम इसको हिलाते जाएंगे जब तक ये पक ना जाए। तो अब देखिए इसमें बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। तो अब हम इसके अंदर इलायची पाउडर डालेंगे। इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। थोड़ी थोड़ी करके हम इसमें चीनी डालते जाएंगे और साथ साथ इसको हिलाते जाएंगे। तो देखिए हलवे का कलर कितना खूबसूरत लग रहा है।
अब हम इसके अंदर 2 टेबलस्पून कोकोनट के ऐड करेंगे। कोकोनट का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो हलवा हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। अब हम इसके अंदर बादाम डालेंगे। बादाम मैंने बारीक काट लिए थे। और अब हम इसके अंदर किशमिश ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें 2 से 3 ड्रॉप जो है वो केवड़ा के डालेंगे। इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। तो हलवा हमारा बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें।